और जो भी भाई वीडियो देखते हैं, मैं एक बात ज़रूर उनको कहूँगा कि वो इस वीडियो को या जो भी वीडियो हम लगाते हैं उनको वीडियो को पूरा देखा करें, जिससे कि हम जो जानकारी आपको देते हैं वो पूरी जानकारी आप तक पहुंच सके। कई भाई क्या करते हैं कि वीडियो को स्टार्टिंग में थोड़ी सी देखी और जस्ट एक कॉल करना स्टार्ट कर देते हैं कि हाँ जी अब बताइए। तो जो भी मैं भाइयों से फिर से बताना चाहूँगा कि जो भी भाई वीडियो देखते हैं वो वीडियो शुरू से लेकर के आखिर तक ज़रूर देखें, जिससे गाय के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। और अगर कोई भी भाई है कहीं से भी इस गाय को ख़रीदता है तो इसके लिए ट्रांसपोर्ट की सुविधा हमारे यहाँ से बिल्कुल अवेलेबल है। हर समय ट्रांसपोर्ट की सुविधा हमारे यहाँ से अवेलेबल मिलती है। तो जो भी भाई कहीं से भी अगर गाय खरीदता है तो वहाँ तक उसकी ट्रांसपोर्ट की सुविधा ज़रूर अवेलेबल मिलेगी। और बाकी इस चैनल को हमारे को शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और फेसबुक पर भी आप इसको फॉलो कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय गौ माता।